कि ये तसव्वुर की आंखें, ये झुकती निगाहें, ये पूछे ये हमसे खता क्या है मेरी, तुम्हें अब बता दो सजा क्या है मेरी। कि अगर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा, कि अगर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा, तो फिर घबराना कैसा, ये गमे उल्फत मनाना कैसा। अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी, अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी। आंखों में अब अश्क ना लाना जाने वफा, तुम्हारी सजा भी एक जजा है हमारी। जन्म लिया, जिंदगी जिए और मर गए, क्या बचा सब राख ही तो है। जन्म लिया, जिंदगी जिए और मर गए, क्या बचा सब राख ही तो है। और इस सफर के बीच एक इश्क नाम की बीमारी आती है जन्म, क्या है इश्क मजाक ही तो है। कुछ इस कदर से वो हमसे प्यार क्या करते थे कि पास आने तक नहीं देते थे, पास आने तक नहीं देते थे, पर दूर भी कहाँ जाने देते थे। वो मानते थे कि हाँ माना मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ, हाँ माना मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे मनाने का तरीका बेहद पसंद है। हाँ माना मैं तुम्हें अक्सर छोड़कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे रोकने का तरीका बेहद पसंद है। हाँ माना मैंने कभी किसी से दोस्ती नहीं की, हाँ माना मैंने कभी किसी से दोस्ती नहीं की, किसी के साथ मिलकर किसी की बेइज्जती नहीं की। हाँ माना मैंने कभी किसी से दोस्ती नहीं की, किसी के साथ मिलकर किसी की बेइज्जती नहीं की। और ये जश्न, ये साथ, ये मौज तुम्हें मुबारक हो दोस्त, और ये जश्न, ये साथ, ये मौज तुम्हें मुबारक हो दोस्त। मुझे मेरी तन्हाई बेहतर लगती है, क्योंकि तन्हाई ने मेरे पीठ पीछे बातें नहीं की। शुक्रिया। कहना चाहूंगी कि कभी भी ना प्यार के चक्कर में दोस्तों को मत भुलाना, क्योंकि वैसे बहुत खुशकिस्मत है वो लोग जिन्हें सच्चा प्यार मिले ना मिले पर सच्चा दोस्त मिल जाता है। हो सके तो एक एहसान हम पर करना, हो सके तो एक एहसान हम पर करना, नजर में अगर आए कभी देख हमें नजरअंदाज ना करना। हम कोई दुश्मन तो नहीं, समझ लेना किसी अनजान को तुमसे मोहब्बत ही सही। मेरी सारी कोशिशें नाकाम ही रही, मेरी सारी कोशिशें नाकाम ही रही, शायद मेरी खता तुम्हारी मोहब्बत से भी थी बड़ी। अब इस खता के लिए सजा अगर मौत भी है तो कोई गम नहीं सजा जो हमें हमारी मोहब्बत की मिली। कि वो कहते हैं कि तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, वो कहते हैं कि तुम्हें क्या फर्क पड़ता है। मैंने कहा कभी मुझको खुद के अंदर समा कर देखना, मैंने कहा कभी मुझको खुद के अंदर समा कर देखना। जब खून मेरा बहेगा ना तब आंसू तुम्हारे भी आएंगे, मेरे अंदर तुम बसते हो जाना। खुद के चोट पर इतना दर्द नहीं होता जितना तुम्हारे दर्द पर ये दिल रोता है। अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, जब मेरा भी दिल तुमसे बात करने के लिए तड़पता है। लेकिन फिर ये सोचकर कि तुम ही मुझे याद कर लोगी, अपने दिल को कहीं और मशरूफ कर लेता हूँ। हाँ शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसे तुम मुझसे किया करते हो। ये तसव्वुर की आंखें, ये तसव्वुर की आंखें, ये झुकती निगाहें, ये पूछे ये हमसे खता क्या है मेरी, तुम्हें अब बता दो सजा क्या है मेरी। कि अगर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा, कि अगर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा, तो फिर घबराना कैसा, ये गमे उल्फत मनाना कैसा। अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी, अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करें क्या अब ये कहानी। आंखों में अब अश्क ना लाना जाने वफा, तुम्हारी सजा भी एक जजा है हमारी। हमारे दरमिया ये जो आए फासले, हमारे दरमिया ये जो आए फासले, तो फासले ही सही। कि हमारे दरमिया ये जो आए फासले, तो फासले ही सही। तुम उस पार हम इस पार ही सही, लेकिन कभी याद आए तो फुर्सत से मिलना है दोस्त, कि कभी याद आए तो फुर्सत से मिलना है दोस्त, वरना कुछ बात से बात ना ही सही। उस अकेली अंधेरी रात में, उस अकेली अंधेरी रात में तन्हा लम्हा बिताना मुश्किल सा हो जाता है। आंखों से आंसू इतने बहते कि मानो अगर अंबर से भी पानी बरसे ना तो वो भी उस वक्त कम ही लगे। उसके साथ बिताए हुए वो सभी लम्हे, वो यादें, वो बातें आंखों के हर पहर चल रहे होते हैं। वक्त की सुई मानो उस वक्त वहीं पर थम सी जाती है, पर फिर भी अगले ही दिन इस दुनिया को एक हंसा हुआ चेहरा दिखाना नहीं भूलते वो आशिक भी ना कितना डेरी होता है। अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, जब मेरा भी दिल तुमसे बात करने के लिए तड़पता है। लेकिन फिर ये सोचकर कि तुम ही मुझे याद कर लोगी, अपने दिल को कहीं और मशरूफ कर लेता हूँ। हाँ शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसे तुम मुझसे किया करते हो। तुम्हें कितनी बार तो यहाँ बिलखते आंसुओं के साथ तुम्हारे टूटे हुए दिल को देखा है, तो थकते नहीं हो क्या? कि जब चोट उसको लगे ना, कि जब चोट उसको लगे ना दर्द आपको हो, जब आंखों में से आंसू उसके आए और दिल भारी आपका हो जाए। आंखों ही आंखों में इशारे हो गए, उन्होंने भी आपको देखकर मुस्कुरा दिया, प्यार हो गया। आज कुछ बात हुई, कल मुलाकात हो गई और प्यार हो गया। नहीं यार, वक्त लगता है प्यार होने में।
ना टूटे जाने वाले रिश्ते, ना टूटे जाने वाले रिश्ते जन्मों जन्मों के साथ साथ रहेंगे, ऐसे कहे जाने वाले रिश्ते एक ना एक दिन ना टूट ही जाते हैं। पर फिर भी ना हम आखिरी उम्मीद करना नहीं छोड़ते, पर फिर भी ना हम अपने दिल से उसे कभी भुला नहीं पाते। वो आशिक भी ना कितना डेयरिंग होता है। दिल पूरी तरह टूट जाता है, दिल पूरी तरह टूट जाता है, हम खुद से ही रूठ से जाते हैं, पर फिर भी हम अपने दिल को उसको मनाने से रोक नहीं पाते। वो आशिक भी ना कितना डेयरिंग होता है। कुछ अलग सा ही रिश्ता है मेरा और तुम्हारा नहीं, बारिश और मेरा। हाँ, मैंने कई बार है देखा, जब भी तुम्हारा और मेरी लड़ाई हो जाती है ना, तो बस मैं इन बारिश की बूंदों का इंतजार करती हूँ कि कब ये बरसेंगे और कब मैं तुम्हारे लिए कुछ लिख पाऊंगी। हाँ, क्योंकि जब भी लड़ाई होती है मैं कुछ भी नहीं लिख पाती, अपने दर्द को अपने तक ही समाती रहती। पर आज जब ये फिर बरसे ना, तो फिर से मैंने तुम्हारे लिए कुछ लिखा है। आज सुनाऊं तुम्हें? ये मौसम का जादू है या इसके सहारे फिर दिया तुमने कोई इशारा है? ये तेज हवाएं, ये भीनी सी खुशबू और ये बारिश की बूंदें, जब भी ये मेरे आंगन में बरसे, अपने साथ साथ ये याद तुम्हारी भी ले आए। इतने दिनों से थी तुम्हारी आवाज़ से, तुम्हारी खुशबू से, एहसास से महरूम मैं। आज ये जब आए, एक अजीब सा एहसास फिर ये साथ लाए कि आज फिर से तुम्हें याद आई मैं। आज एक मुस्कान फिर से तुम्हारे चेहरे पर लाई है। जानते हैं तुम्हें ये बारिश की बूंदें इतनी पसंद नहीं, पर मुझे कितनी पसंद है इस बात से भी तुम अनजान नहीं। याद है तुम्हें इन बारिश की वजह से तुम्हारी गलियों में चक्कर लगाना, तुम्हें बस एक नजर देखने के लिए तुम्हारी गलियों के नीचे मेरा गुजरना। याद है तुम्हें इन बारिश की बूंदों की वजह से तुम्हें एक नजर देखने के लिए तुम्हारी गलियों में चक्कर लगाना, वो तुम्हारे कानों में ईयरफोन्स और हाथों में कॉफी का मग लेना, ये सब जानते हुए भी मेरा बिल्कुल अनजान सा बन जाना कि मैं तो बस ये बारिश की वजह से आई हूँ। सच कहूँ तो ये बारिश की बूंदें इतनी खूबसूरत नहीं लगती अगर तुम्हें देखने का एहसास इतना खूबसूरत ना होता। आज तुम साथ नहीं, पर याद तो है, बात नहीं पर बरसात तो है। तुम्हें देखने की चाहत आज भी है, पर कम से कम ये एहसास तो है। इस पल में तुमने भी मुझे याद किया, ऐसा भरम तो है। अब कुछ लाइन से मैंने बारिश को तुम्हारे नाम लिखी, होप कि ये बारिश की बूंदें तुम तक पहुंचा जाए। कि ऐ बारिश की बूंदें, एक छोटा सा काम मेरा भी करेगी क्या? मेरा एक खत उन तक पहुंचाएगी क्या? उन्हें तू ये बताना, जब भी तुझे मेरी याद आए, जब भी तेरा दिल मुझसे मिलने को ललचाए, तो बस इन बारिश की बूंदों को मुझ तक पहुंचा देना। मैं भी इस बात से अपने दिल को दिलासा दे लिया करूंगी कि आज फिर से तुमने मुझे याद है किया। जब भी बारिश की बूंद मेरे पर बरसेगी ना, तो बस मैं खुद को इस बात से समझाऊंगी कि ये प्यार है जो तुम्हारा मुझ पर बरस रहा, कि ये प्यार है जो तुम्हारा मुझ पर बरस रहा। अक्सर ऐसा होता है ना कि एक वक्त सबकी लाइफ में आता है तब हम बहुत खामोश हो जाते हैं, कहना बहुत कुछ चाहते हैं पर कुछ कह भी नहीं पाते। तब अकेले होने के बहाने ढूंढते रहते हैं और खुद ही से बातें किया करते हैं, सवाल भी खुद ही पूछते हैं और जवाब भी खुद ही देते हैं। तो ऐसी एक जॉन इलिया सर की एक शायरी है जिसने मुझे बहुत कनेक्ट किया। तो पहले उन्हीं की 2 लाइन बोलूंगी, फिर उनसे जो मैंने इंस्पायर होकर जो लिखी है वो। तो उनकी है कि ये गम क्या दिल की आदत है? नहीं तो किसी से कुछ शिकायत है? नहीं तो किसी के बिन, किसी के याद के बिन जीने की हिम्मत है? नहीं तो किसी सूरत पर अब दिल नहीं लगता? हाँ, तो क्या कुछ दिनों से ये हालत है? नहीं तो उसके आगे मैंने कुछ यूं लिखा कि वो तुझे वफा की उम्मीदें देकर तुझसे बेवफा हो गया, वो तुझे वफा की उम्मीदें देकर तुझसे बेवफा हो गया, तो क्या अब तेरा भी वफा से भरोसा उठ गया? नहीं तो वो रात तुझे गमों के अंधेरों में अकेला छोड़, वो रात तुझे गमों के अंधेरों में अकेला छोड़ किसी और की ही बाहों में जाकर सो गया, तो क्या अब उसकी रातें को उजाड़ने की तमन्ना है? नहीं तो क्या अब भी उसकी खुशियों की दुआओं में, सजदों में अपना सर झुकाया करती हो? हाँ, तो क्या अब भी उसके वापस लौट आने का इंतजार करती हो? नहीं तो फिर उसे भुलाकर फिर से नए प्यार करने की चाहत है? नहीं तो
ओके, जो मेरी जो पोइट्री है ना, वो मैंने प्यार के ऊपर लिखा, रिश्तों के ऊपर। कि जब भी हम प्यार में होते हैं, रिश्तों में होते हैं, तो कोई भी रिश्ता 50-50% का नहीं होता, हमेशा से एक तरफा ज्यादा होता ही है, एक ज्यादा एफर्ट्स करता ही करता है। तो उसी के ऊपर पोइट्री है कि पहले मैं कैसे उनसे प्यार किया करती थी कि गलती मेरे ना होने पर भी माफी अक्सर मैं ही मांग लिया करती थी। गलती मेरे ना होने पर भी माफी अक्सर मैं ही मांग लिया करती थी। मैं खुद को नाराज कर उन्हें मना लिया करती थी कि तेरे मैसेज का इंतजार करते रहना, तेरे मैसेज का इंतजार करते रहना, तेरे नाम से जब मेरी फोन की रिंग बजे तो साथ में मेरे दिल का भी जोरों से धड़कना। गुजरो जब भी तुम इन आंखों के सामने से, ये नजरें तुम पर ही आके रुक जाना। तुम्हारा मुझे देखकर बस मुस्कुरा जाने से मानो मेरा दिन का था बन जाना। तुम्हारे चेहरे की उदासी देखकर मेरा दिल का तुमसे बात करने के लिए तड़पना। हाँ, शायद मुझे भी तुमसे प्यार था, पर वैसा नहीं जैसा तुम मुझसे किया करते थे। कि उनकी छोटी छोटी बातों को पूरे ध्यान से सुनना, कि उनकी हर छोटी छोटी बातों को पूरे ध्यान से सुनना, उनकी कही गई मुझसे प्यार भरी एक लाइन को दिन में 100 बार रटना। और फिर जब उनका मुझसे ये कह देने से कि तुम मुझे नहीं समझते, तुम मेरे प्यार को नहीं समझते, कहना तो बहुत कुछ चाहता था ये दिल उनसे, पर फिर ये सोचकर कि कहीं उन्हें कुछ दर्द ना पहुंच जाए, अक्सर अपने जज्बातों को दिल में ही बसा लिया करती थी। हाँ, शायद मैं भी उनसे प्यार करती थी, पर वैसा नहीं जैसा वो मुझसे किया करते थे। और अब उनके प्यार करने का तरीका और कुछ इस कदर से वो हमसे प्यार किया करते थे कि पास आने तक नहीं देते थे, पर दूर भी कहाँ जाने देते थे। वो मानते थे कि हाँ माना, मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ। हाँ माना, मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे मनाने का तरीका बेहद पसंद है। हाँ माना, मैं तुम्हें अक्सर छोड़कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे रोकने का तरीका बेहद पसंद है। अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, जब मेरा भी दिल तुमसे बात करने के लिए तड़पता है। लेकिन फिर ये सोचकर कि तुम ही मुझे याद कर लोगी, अपने दिल को कहीं और मशरूफ कर लेता हूँ। हाँ, शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसे तुम मुझसे किया करते हो। कि मुझे भी तुम्हारी फिक्र सताती है, पर मैं फिक्र जता नहीं पाता हूँ। पर तुम मुझसे दिल मत लगा बैठना, दिल फेक आशिक हूं मैं, दिल तुम्हारा टूट ही जाएगा, क्योंकि ऐसी फिक्र तो मैं सभी के लिए जताता हूँ। पर हो सके तो कभी मुझे छोड़कर मत जाना, क्योंकि मुझे तुम्हारी जरूरत है। आखिरकार मुझे ऐसा प्यार करने वाला कहाँ मिलेगा। हाँ, शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसे तुम मुझसे किया करते हो। जाने कैसी नजर थी उनकी, जब से उनकी नजर ने इस नजर को जिस नजर से था देखा, तब से इस नजर ने किसी और नजर को उस नजर से एक नजर तक ना देखा। ऐसा नहीं था कि नजरें मिली किसी से नहीं, टकराई बहुतों से थी, पर टिकी उनके अलावा किसी और पे नहीं। अच्छा, लोग अक्सर हमसे पूछ लेते हैं ना कि तुम्हें क्यों उनसे इतनी मोहब्बत है, या लोग ना पूछे तो वो एक बार हमसे जरूर पूछते हैं कि मुझसे क्यों इतनी मोहब्बत, मतलब मुझे में ऐसा क्या था कि तुम्हें हो गई। तो जब मुझसे ये सवाल पूछा गया ना, तो मैंने कुछ ये लिखा, कुछ सेटिस्फाई आंसर तो नहीं था, बट मैंने बस लिखने की कोशिश की कि हो मोहब्बत तुमसे क्यों ना भला, रंगत तेरी मासूमियत की है क्या कहीं। कि हो मोहब्बत तुमसे क्यों ना भला, रंगत तेरी मासूमियत की है क्या कहीं। तेरे ये खुशनुमा चेहरे से क्यों ना खिले दिन किसी का, सूफी के राग से बढ़कर सुकून है क्या कहीं। हो मोहब्बत तुमसे क्यों ना भला, रंगत तेरी मासूमियत की है क्या कहीं। तेरी सूरत के रंग पे जो आटके हैं कहीं, उनसे पूछो कि सादगी से खूबसूरती चीज़ है क्या कोई। हो मोहब्बत तुमसे क्यों ना भला, रंगत तेरी मासूमियत की है क्या कहीं। है बहुत सी चीज़ें तुम्हें बताने को, पर तुम ही कहो, फ़कीर की इबादत उस खुदा से शब्दों में बयां होती है क्या कभी। हो मोहब्बत तुमसे क्यों ना भला, रंगत तेरी मासूमियत की है क्या कहीं। अच्छा, किन किन को ऐसा लगता है कि पहली मोहब्बत होती है,
कि मतलब कि अगर एक बार प्यार हो गया ना, जो पहली मोहब्बत जो होती है, उसके बाद चाहे हमारी ज़िंदगी में और भी लोग आ जाए, इससे भी बहुत अच्छे लोग आ जाए और बहुत प्यार करने वाले भी लोग आ जाए, बट वो पहली मोहब्बत का ना कुछ बात ही अलग होती है। मतलब कि उनका मुझे लगता है कि अगर वो दिल पे जो छाप छोड़ के जाते हैं ना, उनके निशान हमेशा रहते हैं, कि अगर वो कभी दोबारा भी आपकी लाइफ में मिल गए ना, तो उनके लिए आपके लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर हमेशा रहती है। तो यार, तो मेरी कहानी ये थी कि ना, जो मेरी जो पहली मुलाकात थी उनसे, वो स्कूल के आखिरी टाइम में हुई थी। अब वो मेरे सामने से गुजर रहे थे और उनकी नज़र मुझ पर पड़ी, मुझे देखा और उन्होंने मुझे बुलाया। अब हालांकि अगर कोई जिसको आप जानते नहीं, बस जिनको बस आपको सिर्फ देखा है, अगर वो आपको बुलाकर अगर आपको कुछ कहे तो वो थोड़ा सा अजीब भी लगता है। लेकिन मेरे साथ ठीक ऐसा ही हुआ। मुझे नहीं पता कि उन्होंने मुझे कभी नोटिस किया था नहीं किया था, बट उन्होंने मुझे बुलाया। अब वो मेरे सीनियर के भी सीनियर थे, तो एक रिस्पेक्ट तो था ही। बट जब उन्होंने ये कहा ना कि सुनो, तुम मुझे अच्छे लगते हो, अपना व्हाट्सएप नंबर देना अब ये बात अलग ही लेवल की एक्साइटमेंट लेवल मुझे मतलब खुशी देने लगे कि ऐसे कैसे, मतलब कि कोई मतलब कैसे आपको ऐसे बोल सकता है। और सबको अच्छा लगेगा, किसको अच्छा नहीं लगेगा कि कोई आपको ऐसा आके कोई कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। तो मेरे लेवल मतलब मेरे दिल में सब अब उन्हीं की बातें घूम रही थी कि सुनो, तो मुझे अच्छे लगते हो, अपना व्हाट्सएप नंबर देना। अब जब अगले ही दिन जब उनका फेयरवेल था, तो मैं उनसे मिली। अब जितनी ज़्यादा उनको एक्साइटमेंट नहीं थी, उतनी ज़्यादा शायद मेरी एक्साइटमेंट लेवल बढ़ी हुई थी। अब अगले ही दिन मैं उनसे मिली और वो फेयरवेल वाला दिन आया। और वो जब वो आए तो शायद उस वक्त मेरी नज़रें नहीं, उन वक्त जो स्कूल की सभी बच्चों की नज़र उनके ऊपर थी, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा अलग लग रहे थे। अब उस वक्त तो मेरी को ज़्यादा बात हो नहीं पाई, बट इस इंसिडेंट को 4 साल हो चुके हैं और कभी भी मैं ठीक से मतलब बता नहीं पाई, इजहार नहीं कर पाई। बट उसके कुछ फेजेस रहे, उस वन साइडेड लव ही रहा हमेशा। तो कुछ 3-4 फेजेस रहे। मुझे ऐसा लगता है कि हर एक रिलेशनशिप में कुछ फेजेस आते हैं कि पहला आपका आपकी तरफ से होता है एक्सेप्टेंस वाला, कि भाई आपको सब अच्छा लगता है। तो जब सब कुछ अच्छा लगता है ना, तो उस कहानी के ऊपर मैंने कुछ लिखा था, जो मैंने बहुत बाद में मैंने उनको सेंड किया था। मैंने लिखा था कि हमें उनसे मोहब्बत है, ये खबर उनको भी थी। हमें उनसे मोहब्बत है, ये खबर उनको भी थी। हमारे मोहल्ले में वो कितने मशहूर हैं, बस उनसे वो बेखबर थे। पहली नज़र में ही उनसे प्यार हुआ, मिलकर उनसे बदला मेरा अंदाज हुआ। न वक्त का होश, न समय का ठिकाना था। हमेशा नींद आना बस उन्हीं के ख्वाब देखने का बहाना था। गुजरे जब भी आंखों के सामने से वो, ये नजरें उन पर आके रुक जाना हमेशा का एक फसाना था। मौसमों से प्यार पहले भी था, पर अब की बरसात में कुछ बात थी। इस बार बारिशों ने जो मुझसे सवाल किया, क्या हुआ बरखुरदार, मिजाज आपके कुछ बदले से हैं? और ये क्या बात, बरसों से था जो छुपा कोई, आज वो नजर आया है। क्या बात मियां, आज आपने फिर से कागज कलम उठाया है? ये बात मुझको भी रास आ गई। लिखा था जो मैंने, उनमें उनकी तस्वीर नजर आ गई। अब एक रोज की बात हुई, मदहोश शाम और भी रंगीन हुई। मेरा फोन जो उनके नाम से बजा, आवाज में कुछ मिठास थी, कुछ खुशी की बात थी। अब बेखुदी में फिर मुझसे ना कुछ कहा गया, उन्हें सुनना ही शायद मुझे था भाग गया। दिल में आके फिर तीर लगा जब दास्तां उन्होंने अपने यार का कहा। अब किसी और से उनको मोहब्बत है, इस बात को मैंने कबूल किया। अपने दिल को इजहार करने से मैंने अब इनकार किया। हमें उनसे मोहब्बत है, ये खबर शायद उनको भी थी, पर ना उन्होंने कभी कुछ शुरुआत की, फिर ना ही मैंने कभी इजहार किया। फिर इस मोहब्बत को मैंने एक तरफा ही सही, पर मुकम्मल इश्क किया। तो यार, ये पहला फेज था जब मुझे सब कुछ अच्छा लग रहा था। ये मैंने उन दिनों में मैंने लिखा था, जो मैं कभी सेंड नहीं कर पाई उनको। उसके बाद फिर क्या हुआ, उसके बाद आता है कि एक्सेप्टेंस वाला फेस आ जाता है कि कोई बात नहीं, उन्हें नहीं है तो क्या हुआ, मुझे तो है। तो उस वक्त एक लाइन लिखी थी जो मुझे अक्सर लोग कहते थे कि आपके चेहरे पर तो मुस्कान, पर आंखों में अलग ही दर्द झलकता है। लगता है किसी गलत इंसान से आपने दिल लगा लिया है। मैंने कहा इसमें गलती उनकी नहीं, क्योंकि प्यार तो मैंने था उनसे किया, उन्होंने मुझसे नहीं। तो ये एक्सेप्टेंस वाला फेज था। उसके बाद आता है थर्ड, इग्नोरेंट वाला। तो उस वक्त जब ये इग्नोरेंस वाला फील हो जाता है, लोग कहते हैं कि पहली मोहब्बत में सुकून है, बट यार ये सब ना एक टाइम तक ही अच्छा लगता है, क्योंकि जैसे ही वक्त गुजरने लग जाता है ना, आपकी एक्सपेक्टेशन बढ़ने लग जाती है और उनकी इग्नोरेंस आपके लिए अब और बढ़ने लग जाती है। तो वो ना सिर्फ टॉक्सिक बन के रह जाता है वो रिलेशन। तो उस वक्त मैंने फिर ये लिखा था कि समय ही ना हो अगर किसी के पास, कि समय ही ना हो अगर किसी के पास, तो क्यों पूछते हो कैसे हो आप। हर बार सोचते हैं आज कहें उनसे कुछ दिल की बात, वो हर बार कह देते हैं सुनो कुछ काम है कल करे बात। जो कल कभी आता नहीं, जो कल कभी आता नहीं, दो पल सुकून के देता नहीं। है राहों में मुसाफिर बहुत से, मगर एक उस दिल के सिवा इस दिल को कोई भाता नहीं। है आंखों में इजहार उसके भी, मगर
है आंखों में इजहार उसके भी, मगर वो बात जुबां पर कभी लाता नहीं। कहने को कहता है मुझको यार मेरा, कहने को कहता है मुझको यार मेरा, कैसा है वो यार अपनी तकलीफें तक जताता नहीं। है रहती है उसे शिकायत कि तुम्हें है सभी से इतनी मोहब्बत, है रहती है उसे शिकायत कि तुम्हें है सभी से इतनी मोहब्बत। अब कैसे बताए उन्हें कि दिल मुस्कुराया तो सभी के साथ है, पर रोना चाहा उनके अलावा किसी और के साथ नहीं। एक रियलाइजेशन वाला फेस आ जाता है कि अब जितना भी इस रिश्ते में रहोगे ना, उतना ही आपके लिए अच्छा नहीं है, आपके लिए टॉक्सिक होता जा रहा है। तो अब उस रिश्ते से निकलना ही आपके लिए ठीक है। तो यार एक लास्ट दिन ऐसा था जब मुझे रियलाइज हुआ, और मुझे याद है मैं उस दिन कुछ 2-3 बजे मैं सोई थी, मैंने उनको मैसेज ड्रॉप किया था, मुझे लगा था रिप्लाई कर देंगे, कुछ बात हो जाएगी, बट नहीं बात हो पाई उस वक्त भी। तो मैंने ये रात को 2 या 3 बजे मैंने आसपास मैंने ये लिखा, और मैंने सोचा कि अब इसके बाद आगे बढ़ जाना है। तो मैंने ये लिखा था कि नींद उड़ा के वो बेखबर, कि नींद उड़ा के वो बेखबर खुद चैन से सोता रहा, कि नींद उड़ा के वो बेखबर खुद चैन से सोता रहा। मैं आधी रात जाग कर पन्नों पर आंसू बिखेरने लगा, उसकी बातों को मैं सोच कर लास्ट मैसेज में उसके तकता रहा। चादर ओढ़े रात भर मैं तकियों को बस भिगोता रहा। न बोला मैंने कुछ आज तक, न बोला मैंने कुछ आज तक, जज्बात को हमेशा छुपाता रहा। इशारे दिए कई बार मगर वो हर बार बस टालता रहा। वो प्यार है किसी और का, वो प्यार है किसी और का, इस बात को मैं मान कर जब आगे था बढ़ गया। वो पीछे से ताना मार कर बदला मेरा ही अंदाज बता गया। उसके न जाने कितने जख्म पर, उसके न जाने कितने जख्म पर मैं उसके सामने मुस्कुराने लगा। पूछा जब भी उसने हाल मेरा, मैं ठीक हूँ कह के चुप हो गया। कैसा था वो दोस्त मेरा, न प्यार निभा सका न दोस्ती ही निभा सका, कि नींद उड़ा के वो बेखबर खुद चैन से सोता रहा। मैं आधी रात जाग कर पन्नों पर आंसू बिखेरने लगा। लास्ट में बस एक लाइन में मुझे बस कहना है कि ऐसा नहीं था कि चाहने वालों की कमी थी, पर जिसे हमने चाहा उसने हमें चाहा नहीं। आसमान में बहुत से रंग बिखरे थे, मगर जिस रंग में हमें घुलना था वो रंग मुझसे मिला नहीं।